ध्यान से देखिए इस रेलवे स्टेशन को, इस पे कोई यात्री नहीं है, फिर भी ये रेलवे स्टेशन है। और इस रेलवे स्टेशन का नाम है हुसैनी वाला, और ये नॉर्थ रेलवे का सबसे आखिरी रेलवे स्टेशन है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इससे सिर्फ और सिर्फ 1 किलोमीटर की दूरी पे आगे जो है एक देश भूखा नंगा भिखमंगा है जिसका नाम पाकिस्तान है। और उसके बॉर्डर पे कोई रेलवे स्टेशन नहीं होगा, लेकिन हमारे बॉर्डर पे रेलवे स्टेशन